दोस्तों, एक घने जंगल में एक कछुआ रहता था। वह बहुत ही मेहनती था। उसी जंगल में एक नन्हा पक्षी भी था जो उड़ने की प्रैक्टिस कर रहा था। एक दिन तेज आंधी आई और वह नन्हा पक्षी एक पेड़ से गिर गया। उसके पंखों में चोट लग गई और वह उड़ नहीं सका। सब जानवर उसे देखकर चले गए, पर कछुए ने उसे नजरअंदाज नहीं किया। कछुआ धीरे धीरे उसके पास गया और बोला, डरो मत, मैं तुम्हारा ध्यान रखूंगा। कछुए ने उसे रोज खाना दिया और हौसला देता रहा। तुम उड़ सकोगे, बस धैर्य रखो। कई हफ्तों तक देखभाल के बाद पक्षी के पंख ठीक हो गए। एक दिन वह फड़फड़ाया और उड़ गया, बहुत ऊंचा। उड़ते समय वह नीचे देखकर बोला, अगर तुम नहीं होते तो मैं फिर कभी उड़ नहीं पाता। ये क्या दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया